आओ बच्चों, आज मैं तुम्हें बंदर और चिड़िया की एक बहुत प्यारी कहानी सुनाती हूँ। सर्दियों के दिन थे। ठंडी हवा तेज चल रही थी। एक पेड़ की शाखा पर एक छोटी सी चिड़िया अपने घोंसले में आराम से बैठी थी। उसने तिनके और घास से अपना घर मजबूत बनाया था। उसी पेड़ के नीचे एक बंदर ठंड से कांप रहा था। उसके पास रहने के लिए कोई घर नहीं था। चिड़िया को उस पर दया आई। उसने कहा, बंदर भाई, तुम इतना क्यों कांप रहे हो? तुम अपना घर क्यों नहीं बना लेते? इतनी ठंड में बिना घर के कैसे रहोगे? देखो, मैंने छोटे छोटे तिनकों से अपना घोंसला बनाया है। अगर तुम मेहनत करो तो अपना आश्रय बना। मुझे मत सिखाओ, मैं जैसा चाहूंगा उस वैसे समय रहूंगा। बंदर पेड़ पर चढ़ गया और चिड़िया का घोंसला तोड़ दिया। बेचारी चिड़िया ठंडी हवा में उड़ गई और उसका घर उजड़ गया। कुछ देर बाद ठंड और बढ़ गई। अब बंदर के पास न घर था न कोई सहारा। मुझे वह ठंड यहाँ से नहीं तड़पने आना लगा। चाहिए था। समझदारी की सलाह माननी चाहिए। क्रोध में लिया गया निर्णय नुकसान पहुंचाता है। मेहनत से बनाया घर ही सच्ची सुरक्षा देता है। ये कहानी बच्चों को मेहनत, समझदारी और सही सलाह की अहमियत सिखाती है। Like and share and subscribe to Kids Campus for more fun.